कैसा महसूस कर रहे हैं आज फरीदकोट के लिए भी बड़ी सौगात मिली बहुत बढ़िया क्योंकि तो फरीदकोट एजुकेशनल हब है अगर देखा जाए तो फरीदकोट में हेल्थ यूनिवर्सिटी है और पहले से ही फरीदकोट एडवांस है एजुकेशन में और दूसरा जो हमारे आर्ट्स के स्टूडेंट हैं उनके लिए पंजाबी यूनिवर्सिटी पड़ती है तो ये रूट हमारे लिए बहुत सुखद होगा पंजाबी यूनिवर्सिटी जाने के लिए भी दिल्ली जाने के लिए भी और यहाँ आने के लिए पूरे देश से लोग आते हैं आज भी अभी नौ बजे तो पूरे देश से अच्छे अच्छे डॉक्टर आए हुए हैं उनकी फरीदकोट में कॉन्फ्रेंस होगी तो ये इससे हमें बहुत राहत मिलेगी लोग जो आने वाले हैं उनके लिए भी और हमारे व्यापारियों के लिए भी तो क्योंकि बहुत से काम ऐसे हैं वो दिन में जाएंगे और अपना काम करके वापस भी आ जाएंगे एक ही दिन में बंदा जा आ सकता है देखा गया शरदी इलाकों से बड़ी ट्रेन चल रही बहुत बहुत बड़ी बात है देश अब जुड़ना है रेलवे का सफर सबसे सस्ता है और सबसे सुखद है अगर हमने बस से जाना है तो किराया भी ज्यादा पड़ता है और औखा भी होता है रास्ते में उतरना पड़ता है तो ट्रेन में सभी कुछ शौचालय वगैरह भी है खाना पानी भी अंदर मिल जाता है तो ये सुखद है और अपने मंजिल पे जल्दी पहुंचता है और अभी तो इलेक्ट्रिक होगी हमारी फिरोजपुर से लेकर दिल्ली तक और और भी स्पीड बढ़ जाएगी रेलवे हम मांग रहे हैं मांगना तो छोड़ेंगे नहीं हमारी ट्रेन बंद है वो भी मांग रहे हैं जो जनता है और भी एक अमृत स्टेशन की मांग भी करेंगे मैं बहुत जल्द अपने रेलवे मिनिस्टर से मिलने जाऊंगा दिल्ली पहले भी चिट्ठी पत्र लिखता रहा हूँ तो उनके साथ मिलके जो जो हमारी और भी मांगे हैं फ्री कोर्ट की जो अंडरब्रिज है हमारे एक तो उनके लिए भी काम करना ये बड़ा खुला है इसके लिए भी थोड़ी इसमें और इसको एक इसकी रेल ले रेलवे स्टेशन की तरफ उतारनी तो उसके लिए हमें रेलवे को भी अपग्रेड कर बिल्कुल सर जब ट्रेनें बढ़ेंगी तो स्टेशन भी अपग्रेड होगा तो जो भी हमारी कमियां हैं हम उसको लेके जल्दी दिल्ली जाएंगे और वहां से जाकर हमारे एम को साथ लेकर राज्यसभा मेंबर्स को हम साथ लेके तो उनकी सपोर्ट लेके हमें इस काम को जल्दी से जल्दी देखो जी फरीदकोट आते पूरे मालवे आते पूरा खुशी पाला ਇਨਸਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਮ ਵਰਤ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੂਗਾ। ਬਾਕੀ ਬਾਬਾ ਵੀਰ ਜੀ ਦੀ ਉੱਤਰਤਾਤੀ ਦੇ ਸੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਮਾਣ ਹੈ। ਤੇ ਦੇਖੋ ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਟੈਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੱਲੀਅਾਂ ਚ ਮਿਲ ਗਈ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਮਾਲਵਾ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜਿੰਨਾ ਤੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਸੀਗੀ ਉਹ ਗੱਡੀਆਂ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦੇ। ਜਾਇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਲ ਦੀਆਂ ਗਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਹੈ ਪੂਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੋਕ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੈ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਾਕੀ ਸ੍ਰੀਸ਼ ਲੋੜਾ ਜੀ ਹੈ ਨਾਲ ਆ ਵਪਾਰੀ ਵਰਗ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਕਰ ਮਹਿਲਾ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਹਰੇਕ ਵਰਗ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਪੜਿਆਲੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੁੰਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰੇਲਵੇ ਦੇ ਜਰੀਏ ਕੋਈ ਰੂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੰਦ ਗੱਡੀਆਂ ਪਈਆਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਘਾਟ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੋਊਗਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਰਗ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਹੁਤ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਦੇਖੋ ਤੇਜ਼ ਰਫਤਾਰ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲੀ ਟ੍ਰੇਨ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੀਆਂ ਚ ਫਿਲਕੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਆ सर आज जो ट्रेन चल रही है क्या क्या सुविधा है इसमें और कब चलेगी कैसे चलेगी ये गाड़ी फिरोजपुर से चलकर दिल्ली जाएगी वाया अम्बाला होते हुए और ये बुधवार को छोड़कर डेली चलेगी सुबह सात पचपन पे फिरोजपुर से चलेगी फरीदकोट में इसका पहुंचने का समय सात आठ बजकर पच्चीस मिनट और ढाई बजे दोपहर को दिल्ली पहुंचेगी दिल्ली से शाम को चार बजे चलेगी और शाम को दस बजे वापस फीकोट आ जाएगी इसमें दो तरह की क्लासेज है एक ए सी चेयर कार और एक फर्स्ट ए सी तो ये क्या वो चलेगी ये बुधवार को छोड़कर देनी चाहिए तो सुविधाएं क्या क्या मिलती है सुविधाएं में इसमें इस सभी यात्रियों को उसमें सुबह के ब्रेकफास्ट होगा अपना उनका लंच होगा सेम वापसी में चलने के समय शाम की चाय होगी और शाम का खाना सर्व किया जाएगा जो कि फेयर में इंक्लूड है